देखो मैं एक ट्रक ड्राइवर हूँ और मेरे पास उतना भी अच्छा ट्रक नहीं है, बस एक सस्ता ट्रक ले लिया था, वो भी यार इसका गेट किसने तोड़ दिया। लगता है ये साले पड़ोसी मेरे को जीने नहीं देते, आए दिन कुछ न कुछ नुकसान कर ही देते हैं। और मेरे को अर्जेंट ही एक कार को लोड करके दूसरी जगह पहुँचाना था, इसलिए मैं फटाफट उसके शोरूम पर पहुँच जाता हूँ। और लगता है कि यही गाड़ियों को लोड करना है, जिसके बाद मैं इनको लोड कर देता हूँ। लेकिन यार मेरी ट्रक उतनी अच्छी नहीं है लोडिंग के मामले में, लेकिन किसी तरह मैं इसको ले जाने लगता हूँ। लेकिन जैसे ही मैं थोड़ी देर आगे बढ़ता हूँ तभी सभी गाड़ियाँ गिर जाती है और उसका मालिक आकर मेरे को वहाँ से भगाने लगता है, इसलिए मैं अपने ट्रक को वहाँ से लेकर जाने लगता हूँ। लेकिन तुम लोग अभी तक देख रहा हूँ, लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बिना शर्माए कर दो मेरे भाई, क्योंकि यही तो एक चीज है जो कि फ्री है यार। और सीधा मैं ट्रक के शोरूम पर आ जाता हूँ और इसे मॉडिफाई के लिए दे देता हूँ। बाकी पार्ट 2 कल आ जाएगा, तुम लोग लाइक सब्सक्राइब